प्रेगनेंसी के बाद आदिरा के जन्म के बाद रानी मुखर्जी दमदार कमबैक कर रही हैं अपनी फिल्म हिचकी से, जिसके ट्रेलर को लोग खूब पसंद कर रहे हैं। लेकिन हाल ही में रानी मुखर्जी ने एक इंटरव्यू में खुलासा किया कि उन्होंने खूब हिचकियां झेली है। नमस्कार, आदाब, मैं हूं अभिषेक, आपने लॉग इन किया है फिल्मी बीट। बात चल रही है रानी मुखर्जी और उनकी फिल्म हिचकी के बारे में। इस फिल्म के ट्रेलर को खूब पसंद किया जा रहा है, लेकिन वहीं पर रानी का एक बयान जिसमें रानी ने बताया कि उन्होंने कई हिचकियां झेली है। रानी ने इंटरव्यू में बताया कि हाँ, हिचकी आना किसी भी एक्टर की जिंदगी में काफी सामान्य बात है। न सिर्फ एक्टर बल्कि किसी भी शख्स की जिंदगी में बार बार हिचकी आना, खूब हिचकी आना बहुत ही नॉर्मल सी बात है। कई बार ये प्रोफेशनल और पर्सनल जिंदगी में भी आती है। और इतना ही नहीं, मैं भी हिचकियों का कई बार सामना कर चुकी हूँ। रानी मुखर्जी ने यह भी माना कि हर कोई इन हिचकियों से सीखता है और पहले से और भी ज्यादा मजबूत इंसान बनता है। रानी मुखर्जी के फैंस इस फिल्म का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। वहीं पर रानी मुखर्जी भी अपनी इस फिल्म में कमबैक से काफी खुश हैं। बहरहाल इन दिनों रानी मुखर्जी अपने फिल्म हिचकी के प्रमोशन में जुटी हैं। बेटी आदिरा के जन्म के बाद रानी अपनी पहली फिल्म हिचकी को लेकर काफी एक्साइटेड हैं, क्योंकि काफी टाइम से वो फिल्मों से दूर थी अपनी बेटी आदिरा की देखभाल के लिए। वहीं पर इस फिल्म के बारे में बात करते हुए उन्होंने कहा कि इसमें वो एक ऐसी महिला का किरदार निभा रही हैं जो नर्वस सिस्टम के विकार टॉरेट सिंड्रोम से ग्रसित है। जी हाँ, विकार टॉरेट सिंड्रोम से। इसके कारण उन्हें बार बार हिचकी आती रहती है। अपनी इस कमी को वो शिक्षक बनने के अपने सपने के बीच में नहीं आने देती है। रानी ने एक इंटरव्यू में कहा कि फिल्म में किरदार निभाते वक्त मैं रानी मुखर्जी को वहां से पूरी तरह हटा देने की कोशिश करती हूं और अपने किरदार के साथ भावात्मक रूप से जुड़ जाती हूं। सिनेमा हॉल में बैठा शख्स ये भूल जाए कि वास्तव में आप कौन हैं और पूरी तरह आपके किरदार पर ही विश्वास करने लगे, तो ये एक कलाकार के लिए वास्तविक जीत होती है। तो इस तरीके से रानी मुखर्जी की दमदार कमबैक है फिल्म हिचकी में। वहीं पर उन्होंने अपनी हिचकी वाली प्रॉब्लम, अपनी हिचकी वाली बीमारी का भी खुलासा किया है कि उन्होंने भी इस चीज का खूब सामना किया है। बहरहाल 23 फरवरी को यह फिल्म थिएटर्स में रिलीज होने वाली है। सिद्धार्थ पी मल्होत्रा के डायरेक्शन में बन रही है और इस फिल्म को प्रोड्यूस कर रहे हैं रानी मुखर्जी के पति आदित्य चोपड़ा। फिल्मी बीट के इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। बॉलीवुड और टेलीविजन की दुनिया से जुड़ी ऐसी ही अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल फिल्मी बीट को।